वुड पैकर यूज करते हो पर उससे वन टैप नहीं लगता है, तो इस कॉम्बिनेशन को यूज करके देखो, तुम्हारी सारी दिक्कत खत्म हो जाएगी। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि क्लासी राइस्टार जैसे बड़े बड़े प्लेयर इसी कॉम्बो को यूज करके ही पूरी स्क्वाड को खा जाते हैं। पहला कैरेक्टर मारो, जैसे ही आपका एनिमी से डिस्टेंस बढ़ता जाएगा वैसे ही उसको ज्यादा डैमेज पड़ेगा। दूसरा कायरोस, जो वुड पैकर की एक एक गोली से बंदे के वेस्ट को फाड़ देगा। तीसरा फोर्ड, जो डैमेज पड़ने पे 4 सेकंड के अंदर 40 HP रिकवर कर देता है। लास्ट वाले बवाल कैरेक्टर को जानने से पहले इस शॉट को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके 10 के करवा दो। चौथा स्काइलर, जिसकी सोनिक वेव से सामने वाली लगी ग्लू वॉल आराम से टूट जाएगी और तुम एनिमी को वुड पैकर से इजीली मार पाओ।